यही आवाज आते हैं सऊदी कैद खाने से। बहुत उम्दा शेर पढ़ा जा रहा है। यही आवाज आते हैं सऊदी कैद खाने से, सऊदी कैद खाने से। यही आवाज आती है सऊदी कैद खाने से, सऊदी कैद खाने से। यही आवाज आते हैं, यही आवाज आते हैं सऊदी कैद खाने से। है नजदी, है नजदी, है नजदी आज तक रसवा, है नजदी आज तक रसवा, है नजदी आज तक रसवा। नबी के एक दीवाने से, नबी के एक दीवाने से। है नजदी आज तक रसवा, नबी के एक दीवाने से, नबी के एक दीवाने से। एक और अच्छा शेर उलमा किराम के हवाले से, खुसूस मोहम्मद शाहुद्दीन साहब के हवाले कि हमें यह दर्स मिलता है मुजाहिद के घराने से, कि यही हमें ये दर्स मिलता है। हमें ये दर्स मिलता है मुजाहिद के घराने से। शरीयत पे जो आ जाए, शरीयत पे जो आ जाए तो टकरा जा ज़माने से, तो टकरा जा ज़माने से। शरीयत पे जो आ जाए तो टकरा जा ज़माने से, तो टकरा जा ज़माने से। एक और अच्छा शेर भाई, शेर देखिएगा। नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पड़ नहीं सकता। ये कौन कह रहा है? हुज़ूर मुजाहिद क्या कहते हैं? नमाज अपने, नमाज अपने, नमाज अपने, नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। के नमाज अपने नजदी तेरे, नमाज अपने नजदी तेरे पीछे पढ़ नहीं सकता। क्यों? हबीबी तो थक जाए, हबीबी तो थक जाएगा मुझ पर जुल्म ढाने से, मुझे पर जुल्म ढाने से। हबीबी तो थक जाए
मुझ पर जुल्म उठाने से, मुझे पर जुल्म उठाने से। इस कलाम का आखिरी शेर बहुत उम्दा शेर, मुझे यकीन है ये शेर सुनकर वाकई में उलमा इकराम मुझे नवाजेगा अपनी दुआओं से। फर्श के पलकों के ज़ियारत करते रहते हैं। फरिश्ते उनके पलकों की ज़ियारत करते रहते हैं। किन की ज़ियारत करते रहते? शेर देखे। हाँ, फरिश्ते के पलकों के ज़ियारत करते रहते हैं। फरिश्ते उनके जो अपनी आँख मलते हैं, जो अपनी आँख मलते हैं, जो अपनी आँख मलते हैं। कहाँ से? तुम्हारे आस्ताने से, तुम्हारे आस्ताने से। जो अपनी आँख मलते हैं, कह दे तुम्हारे आस्ताने से, तुम्हारे आस्ताने से, तुम्हारे आस्ताने से। एक और अच्छा शेर फका भाई के हवाले से, क्योंकि फका भाई इशारा कर रहे हैं। एक शेर आपके हवाले से होता है मोहब्बत के साथ, कह दीजिए मोहब्बत से सुभान अल्लाह, और जोर से कहते हैं रसूल अल्लाह माशाअल्लाह। हाँ, इबादत से मुजाहिद जब तलग फारिग न जाए। आप लोगों ने वो मशहूर ज़माना करामत सुना होगा, है ना? जब हुजूर मुजाहिद सजदे में थे तो रेल आगे बढ़ नहीं रही थी। सुने कि नहीं? कह दीजिए मुस्कुराकर सुभान अल्लाह। ऐसा मत देखिए, देख रहे हैं बड़े अच्छे लग रहे हैं माशाअल्लाह। शेर पहुंचता है आपके हवाले। इबादत से, इबादत से, इबादत से, इबादत से मुजाहिद जब तलग फारिग न जाए। इबादत से मुजाहिद जब ये गाड़ी चल नहीं सकती, ये गाड़ी चल नहीं सकती किसी के भी चलाने से, किसी के भी चलाने से। ये गाड़ी चल नहीं सकती किसी के भी चलाने से, किसी के भी चलाने से। का एक मतलब एक शेर, इसके बाद मेरे भाई सिराज सैफी साहब सुनेंगे।